क्या लिखूं आज माँ बाप की शान में, जिनकी अज़मत लिखी रब ने कुरआन में। जिनके कदमों में अल्लाह ने जन्नत रखी, जिनके सदक़े से ये ज़िंदगी है मिली। जिनके बारे दुआएं नमाज़ों में हैं, मर्तबे जिनके वाज़े हदीसों में हैं। वुस्ता दरवाज़ा जन्नत का जिनको कहा, वो जिन्होंने हमारे लिए सब सहा। वाक़या है कि एक बार दरबार में, यानी शाहे मदीना की सरकार में, एक सहाबी गए जाहिमा नाम के।